बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं आपका अपना मेज़बान मोहम्मद हनीज़र हनी बब ऑफिशियल चैनल पर दोबारा से खुशामदीद। आज आपके लिए 17 पीस में मार्बल कोटेड के साथ मिनी नॉन स्टिक साइड लेकर आया हूँ। नॉन स्टिक साइड आजकल हर घर की ज़रूरत है। प्रो क्वालिटी है व्यूअर्स, रेट भी बहुत मकबूल है और चीज़ भी बड़ी ज़बरदस्त है और है भी मार्बल कोटेड के साथ। इसको आपने वीडियो को वॉच एंड तक लाजमन करना है और इंशाल्लाह वीडियो के एंड पे आपको रेट भी बताएंगे। ये आपके सामने सील सेट खो रहा हूँ, बड़ा व्यूवर्स खूबसूरत सेट बना हुआ है और बर्तन भी जो है वो सारे इस्तेमाल वाले बर्तन है, कोई अंदर फालतू चीज़ नहीं है। ये देखें, अंदर मार्बल कोट हुआ है नॉन स्टिक, और इसके साथ ये सबसे पहले तो हॉट प्लेट है, ठीक है जी। ये आप पराठों के तौर पे भी इस्तेमाल कर सकते हैं। उसके बाद व्यूवर्स ये इसके साथ चम्मच है। रेट भी व्यूवर्स बहुत ही मकबूल है, बहुत ही मुनासिब है और चीज़ भी बहुत ही अच्छी है। व्यूवर्स कढ़ाई है जो कि घर में रेगुलर इस्तेमाल करने के लिए बहुत ही बेहतरीन साइज है, ठीक है जी। और व्यूवर्स इसके साथ ग्लव्स हैं, सेफ्टी सबसे ज़्यादा बेहतर है। उसके बाद ये व्यूवर्स एपरल है। उसके बाद ये इसके साथ फ्राई पैन है जो कि आमलेट बनाने के लिए बहुत ही बेहतरीन साइज है। इसकी देखें, जितना भी कोट हुआ है बहुत ही बेहतरीन और आउट क्लास हुआ है और हर पीस के नीचे आपको स्टैम्प मिल जाता है कि ओरिजिनल नॉन स्टिक है, लोकल नहीं है। उसके साथ साथ व्यूवर्स ये हमें छोटा एक पतीला मिल जाता है जो कि बहुत मकबूल साइज है घर में रूटीन वाइज इस्तेमाल करने के लिए और बहुत ही खूबसूरत बना हुआ है, ठीक है जी। मार्बल कोटेड की सर स्टेबिलिटी ये होती है कि अगर आपसे स्टील का चम्मच भी लग जाए तो इसका मार्बल कोट इंशाल्लाह खराब नहीं होगा। और इसके साथ ये सबसे बड़े साइज का पतीला है, बहुत ही खूबसूरत बना हुआ है, बहुत ही अच्छी क्वालिटी के साथ है, ठीक है जी। ये मुकम्मल सेट अगर आप ऑनलाइन ऑर्डर करना चाहते हैं तो जो आपकी स्क्रीन पर नंबर आ रहा है 032596030063, उस पर आप रब्ता करें। हम इंशाल्लाह आल पाकिस्तान में इसकी होम डिलीवरी दे रहे हैं, हम आपको भी प्रोवाइड करके देंगे। और अगर हम इसके रेट की बात करें तो व्यूअर्स बिल्कुल माकूल और मुनासिब रेट, सारे का सारा सेट सिर्फ और सिर्फ आपको मिल जाएगा 7800 रुपये में। मार्बल कोटेड के साथ 2 पतीले हैं, एक कढ़ाई है व्यूअर्स, एक पिज़्ज़ा पैन है और तवा भी आप कह सकते हैं। उसके साथ फ्राई पैन है, 2 ग्लव्स हैं, एप्रल है और तकरीबन 1 2 3 4 5 6 व्यूवर्स चम्मच हैं। 17 पीस के साथ मुकम्मल नॉन स्टिक सेट सिर्फ और सिर्फ व्यूवर्स 7800 रुपये में। अब हमारी नॉन स्टिक की जो सीरियल है वो स्टार्ट हो गई है। इससे पहले हमारा डिनर सेट का सेशन चल रहा था, अब वो क्लोज हो गया है और नॉन स्टिक का स्टार्ट कर दिया। आज हमने मिनी सेट की वीडियो बनाई है, इसके आगे काफ़ी सारी वैरायटी है जो कि हम इंशाल्लाह आपको अगली वीडियो में दिखाएंगे। उसके लिए बेल आइकन का बटन लाजमी पुश करें। आपका अपना मेज़बान मोहम्मद हनीज़र, नेक्स्ट वीडियो के लिए खुदा हाफिज़।